सर्दी खांसी से परेशान है? दवा नहीं, अब बनाएं आयुर्वेद का चमत्कारी काढ़ा घर पर। सामग्री: एक छोटा टुकड़ा अदरक, 5 से 6 तुलसी के पत्ते, 1 छोटा चम्मच सौंठ, 4 काली मिर्च, 1 दालचीनी का टुकड़ा, 1 चम्मच शहद ठंडा होने के बाद डालें, 2 कप पानी। आइए जानते हैं इसको बनाने की विधि। पानी में सारी चीजें डालें, 5 से 7 मिनट तक उबालें, छानकर हल्का गुनगुना पिएं। दिन में 1 से 2 बार सेवन करें। आइए जानते हैं इसके फायदों के बारे में। गले की खराश में आराम, खांसी जुकाम में राहत, इम्यूनिटी बूस्ट करता है, बिना साइड इफेक्ट का इलाज। आयुर्वेद अपनाए, दवाओं से दूरी बनाए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।